देखिए अब जो है यहाँ से ये बढ़ेगा और यहाँ से कम होगा। तो दोस्तों नमस्कार, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल माई इलेक्ट्रॉनिक टेक्निकल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये 4440 में है और 12 वोल्ट से चलता है। और दोस्तों ये मल्टीमीडिया कार स्टीरियो है और इसमें ब्लूटूथ भी है। तो दोस्तों इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है, जो है जब हम इसको ऑन करते हैं, ऑन करते समय आवाज़ सही रहेगा, बट जैसे थोड़ी देर बाद चलेगा तो उसके बाद आवाज़ यहाँ से जीरो हो जाएगा। तो इसको आज मैं सही करके आप लोग को दिखाऊंगा। और इसका जो है पैनल आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे जो है बैलेंस जो है वॉल्यूम है, बैलेंस है, और ये हमारा पावर है ऑन करने के लिए, और ये हमारा बास है और ये ट्रेबल है। तो अब मैं आप लोगों को इसको 12 वोल्ट इसमें देते हैं और उसके बाद आप लोग को दिखाएंगे इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है। देखिए दोस्तों मैंने इसमें 12 वोल्ट दे दिया है। अब इसको हम ऑन करेंगे। देखिए इसको मैं ऑन कर दिया है और ये आप लोग देख सकते हैं इसकी आवाज़ कम होते चली जा रही है। और ये प्रॉब्लम जो है पहले सही था, बट अब इसमें आने लगा है। और पहले इसमें जो है ये सही चलता था। इस पर मैं आप लोग को साउंड पे भी दिखा देता हूँ। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने 4 इंची स्पीकर लगाया हूँ और अब मैं इसमें दोबारा से ऑन करता हूँ। अभी आप लोग सुनिएगा, देखिए आवाज़ देखिए आ रही है और ये धीरे धीरे यहाँ पे कम होता चला जा रहा है और ये आवाज़ जीरो हो गई। तो अब हम इसको खोलते हैं। इसका टॉप मैंने खोल रखा है और इसमें क्या फ़ॉल्ट होगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मैं अब इसका यूएसबी मॉड्यूल खोलता हूँ और यूएसबी मॉड्यूल में देखते हैं क्या इसकी बटन वगैरह ख़राब है क्या है। इसको हमें खोल देना है, इसको साइड कर देते हैं। यूएसबी मॉड्यूल का पेज हमें खोल देना है और ये यूएसबी मॉड्यूल का आसानी से निकालना है इस तरीके से। आप लोग देखिए दोस्तों, थोड़ा सा मैं जूम करके आप लोग को दिखाता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे सोल्डिंग बहुत बारीक से लगा है, जो ये कभी कभी जो है इसका शॉर्ट हो जाता था, कभी कभी शॉर्ट नहीं होता था। इसके वजह से इसमें प्रॉब्लम आती थी और इसको हमें इस तरीके से चिमटी से हटा देना है। आप लोग देख सकते हैं, ये दिख भी रहा होगा आपको। ये देखिए ये सोल्डिंग आयरन यहाँ पे, ये जब यूएसबी मॉड्यूल बनता है तभी ये प्रॉब्लम आ जाती है कभी कभार, इसके वजह से ऐसा होता है। अब हम दोबारा से इसको हम इसमें लगा देंगे यूएसबी मॉड्यूल को और दोबारा से इसको हमें टाइट कर देंगे। और दोस्तों बस यही फॉल्ट था और ये बार बार परेशान करता था। और अब दोबारा से हम इस वायर को लगा देंगे यहाँ पे। इस वायर को मैंने लगा दिया है और अब दोबारा से ऑन करते हैं। और ये देखिए दोस्तों स्पीकर में, और इसको हम दोबारा से चालू करते हैं। देखिए दोस्तों अब ये यहाँ पे जीरो नहीं हो रहा, अब ये एकदम ओके हो गया। और ये देखिए दोस्तों वॉल्यूम निकला रहा है और इसमें अब आवाज़ कम नहीं हो रही है। अब ये आवाज़ हम यहाँ पे दबाएंगे तभी कम होगा। देखिए अब जो है यहाँ से ये बढ़ेगा और यहाँ से कम होगा। ये यूएसबी मॉड्यूल का फॉल्ट था और इसको मैंने सही कर दिया। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।